तो अपन देखेंगे आज कोल्ड कफ एंड फ्लू जो बार बार होता है लोगों में, उसका क्या ट्रीटमेंट होता है। मतलब कि सर्दी जुकाम जो आजकल कॉमन हुआ है इस सीज़न में, तो बहुत लोगों को हो रहा है। तो उसका अपन आज बहुत अच्छा ट्रीटमेंट देखेंगे कि मतलब उसमें कौन कौन सी टेबलेट यूज़ करते हैं और बेस्ट टेबलेट्स क्या हैं उसमें अपनी। तो फर्स्ट डोज की अपन बात करें तो इसमें अपनी दो टेबलेट्स आती हैं। इन दोनों को आपको साथ में लेना पड़ेगा, एक एक टेबलेट दिन में 2 बार ले सकते हैं अपन। एक है अपनी मोन्टीना एल, जिसमें कि रहता है अपना मोकुला सोडियम एंड लीवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड। अब मोकुला सोडियम क्या करता है, मोकुला सोडियम रहता है ब्रेन में जाके अपना एक केमिकल रहता है ल्यूकोसेंट, तो उसको जाके ब्लॉक कर देता है, जिससे कि जो केमिकल मैसेज रहता है एलर्जी का, उसको रोकने में हेल्प मिलती है। और दूसरा इसमें सॉल्ट रहता है लीवोसिट्राजिन, तो लीवोसिट्राजिन अपना एंटी एलर्जिक एजेंट है, जो कि एलर्जी की साइन को अपनी फर्दर स्टॉप कर देता है। तो ये बहुत ही अच्छी टेबलेट है। और दूसरी अपनी सोलवेन कोल्ड, अब सोलवेन कोल्ड टेबलेट तो अपन को चलानी पड़ती है जुकाम में। तो इससे क्या रहता है, मेन टेबलेट है अपनी यही, जिसमें कि रहता है अपना पैरासीटामोल, फिनेफेराइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफिनेफेनाइन मालेट। तो अपना पैरासीटामोल बुखार के लिए अच्छा रहता है, एंटी पायरेटिक रहता है। और फिनाइन हाइड्रोक्लोराइड अपना जो कि म्यूकस रहता है, जो मतलब अपन को म्यूकस बनता है जो, उसको अपना थिन करने में हेल्प करता है, जिससे कि वो बाहर निकल सके। और क्लोरोफिनेफेनाइन मालेट अपना एंटी एलर्जिक एजेंट है। और एक बात ध्यान रखनी है अपन को इसमें, ये ट्रीटमेंट लेने से पहले आपको मतलब एक तो अपन को बिना डॉक्टर की सलाह के ट्रीटमेंट नहीं लेना कोई भी, ये तो अपनी नॉलेज पर्पस के लिए बनाया है वीडियो। और अपन 3 दिन से ज़्यादा इस ट्रीटमेंट का यूज़ नहीं, मतलब इन टैबलेट्स का यूज़ नहीं करेंगे 3 दिन से ज़्यादा। और जो डोज बताई है उससे ज़्यादा डोज भी नहीं लेनी है अपन को। और ये 18 से ऊपर के लिए बता रहा हूँ मैं ये टैबलेट्स। और साथ में लेंगे अपन ये सब चीज़ें कॉमन, जो भी अपन ट्रीटमेंट बताऊंगा मैं, तो तभी फ़ायदा होगा आप लोगों को। अब सेकंड डोज लेनी है अपन को, जो कि एंटीबायोटिक डोज कह सकते हैं इसको अपन। एक है अपनी मॉक्सीफ्लोक्स टैबलेट, जो कि 5 टैबलेट की पैकिंग में आती है सिप्ला कंपनी की। तो ये 5 दिन तक अपन को एंटीबायोटिक चलानी पड़ती है। अब कोई भी अपन को जैसे वायरल फीवर होता है या अपना कॉमन इन्फेक्शन हो जाता है जुकाम में, सर्दी जुकाम में, तो उसमें अपन को एंटीबायोटिक ज़रूर चलानी पड़ती है, जिससे कि अपन को फर्दर वो इन्फेक्शन ना हो। तो अपन को एमोक्सिसिलिन, जो कि मोक्स 500 के नाम से आती है, वो अपन ले सकते हैं 5 टैबलेट हर दिन, एक एक खाने के बाद। या अपन ले सकते हैं मोक्सीफ्लोक्सिन, दिन में 2 बार भी ले सकते हैं वैसे तो, लेकिन एक बार भी ठीक रहता है लेना, ज़्यादा इन्फेक्शन ना हो तो। थर्ड डोज की बात करें तो इसमें अपन ने लिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग्स, जो कि अपन को ज़्यादा दिन तक नहीं, कतई नहीं लेने। ये अपन को 2 से 3 दिन यूज़ करना है, 3 दिन से ज़्यादा बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ नहीं करते इन ड्रगों को अपन। तो इसमें अपना बायसलोन 10 टैबलेट, जो कि अपना एक स्टेरॉयड है, और ये एज ए एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करता है। तो अपन मतलब डेक्सोना में से और वाइसलोन में से, जिसमें कि पेरिडिसलोन रहता है, उसमें से एक टैबलेट को लेंगे अपन। दिन में 2 बार ले सकते हैं इसको। मतलब 6 टैबलेट से ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है अपन को ये। अब लास्ट है अपना एल्टी कफ। तो एंटी कफ में अपन ने रखी हैं 2 चीज़ें। आपको पता ही, वजह से सर्दी जुकाम के साथ कफ भी होता है, लोगों को खांसी चलती है, खांसी वगैरह। तो उसके लिए अपन ले सकते हैं एम सॉल्वेंट टैबलेट, जिसमें कि एम्प्रोवक्स हाइड्रोक्लोराइड गुनसेन और टर्विटालाइन सल्फेट रहता है। तो ये कप में रहते हैं। एम सॉल्वेंट टैबलेट अपनी क्या बोलते हैं, कप विथ म्यूकस के लिए अच्छी रहती है, मतलब जो बैड कप रहता है उसके लिए, पानी टाइप का आता है। और कोडी स्टार डीएक्स अपनी ड्राई कप के लिए बेस्ट अपनी सिरप है। तो ये आप बहुत ही अच्छे, मैंने आपको जितनी भी डोज बताई बहुत ही अच्छी ट्रीट करेंगी आपके कोल्ड एंड कफ को। आपको 2-3 डोज लेने से ही आपको आराम मिल जाएगा, और 2-3 दिन में आपका कोल्ड ख़त्म हो